हाय दिस इज हुजैफा फ्रॉम पेट्स वर्ल्ड एंड एंटरटेनमेंट। तो गाइस आज हम आए हैं न्यू वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम आपको एक्सट्रीम क्वालिटी का हंसा दिखाएंगे। ये अजीम भाई का है। पहले आपने अजीम भाई की बहुत वीडियो देखी होगी। अस्सलाम वालेकुम अजीम भाई। वालेकुम सलाम। तो अजीम भाई कैसे हो? बस अल्हम्दुलिल्लाह बेटा। माशाल्लाह अजीम भाई ये तो एकदम एक्सट्रीम क्वालिटी का हंसा है। इसकी डिटेल बताओ तो। माशाल्लाह बेटा, अभी ये 4 दांत फ्रेश लगाया है बच्चे ने। 4 दांत फ्रेश लगाया। किसी को दांत का भी वीडियो चाहिए रहेगा, अगर शक रहेगा तो मैं भेज दूंगा। 78 kg का लाइव बकरा है अभी है। मैंने 3 दिन पहले वेट करवाया था और डबल पंच में इसका फेस है। फेस देखो, इसका लुक देखो, फुल गुलाबी चेहरा है। बस गुलाबी चेहरा है, थोड़ा गंदा हो गया है वो। अंडुल है तो अब मस्ती तो करेगा ही, वो मस्ती में थोड़ा वो हो गया है। बफ देखो इसका, बफ देखो माशाल्लाह माशाल्लाह। अब सीना वगैरह देखो, झालर वालर देखो। अभी 4 दांत लगाया है बेटा और 80 किलो पे है। 4 दांत पे 78 kg है। सॉरी, पलटी लायक जानवर है। पलटी वाला ही जानवर है ये। अच्छा अजीम भाई, इसको कोई पाले तो अगले साल तक का कितना वेट चढ़ा देगा? इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो 125 किलो 125 130 तो पहुंच ही जाएगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। किसी को वेट वीडियो देखने, लेंथ देखो बकरे की, लंबाई देखो बेटा, जो बोलते हैं ना हम। किसी को वेट वीडियो देखने वीडियो अजीम भाई हमको पर्सनल में सेंड कर देंगे। अजीम भाई इसका क्या प्राइस मांग रहे? हाँ बेटा, इसका क्या प्राइस मांग रहे? इसका मैं मांग रहा हूँ 70,000 रुपया। नेगोशिएबल है। हंसा तो इतने की आती है, आप देख सकते हो। अच्छा अजीम भाई, कितने महीने से पालो आप? ये मेरे पास लगभग 6-7 महीने से है। 6-7 महीने से? हाँ 7 महीने से। ये मैं लाया था जब 35 किलो का था। कितना? 35 kg का था बच्चा था यहाँ। माशाल्लाह। सब हमारे आमिर भाई की मेहनत है, जिनके हम फार्म पे हैं, नैयारा गोट फार्म। कितने साल से आमिर भाई के फार्म पे आप पलाई पर रख रहे होते हैं? हम इनके पास हम लगभग 3-4 साल से रख रहे हैं। इनके पास कुछ 8-10 बकरे हैं और सिलसिले। अभी हम आपको पंजाबी भी दिखाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, वो दूसरी जगह पर है। इंशाल्लाह उसकी भी शूट करेंगे आज। माशाल्लाह इसकी जिसको भी ये वीडियो देखनी हो तो अजीम भाई आपको पर्सनल में वीडियो भी सब सेंड कर देंगे, इसकी दांत की, हाइट की। तो गाइस चलो वीडियो एंड करते हैं। तो अजीम भाई फुल एग्रेसिव है, बहुत एग्रेसिव है माशाल्लाह, बहुत बोलो तो बहुत एग्रेसिव है बच्चा। तो अजीम भाई चलो वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह अल्लाह हाफिज़।